नहीं। मैं आपको एडवांस पेमेंट कर दूं, आप मेरा सामान मंगा दोगे? क्या? नहीं, मैं नहीं मंगा पाऊंगा प्रोजेक्ट के सामान। मंगा सकते हैं। ओके। बुला के फोटो वोटो लगा रखी है ना, इसमें कुछ लगा तो जैन का, जैन का फोटो नहीं है सारा जोकी का, तो कोई फोटो वो लगा दीवाना ये दिल हो गया। साड़ी पीछे कर दियो तो वो देख लूंगा, कुत्ता पीछे मत करियो, बॉडी गार्ड साड़ी पीछे कर दियो, लगा मतलब मेरे कुत्ता मत लगाइयो मत पीछे, कुत्ते से लगा डर, कान छोड़ दियो। बादशाह वासी न्यूज चैनल में राम की हो रही है, कोई भी चैनल उठा के देख लो तो राम हमारे राम जितने भी मीडिया कर्मी वाले हैं सब पहुंचे हुए हैं।
राम राम। क्या निकलता है? रिमोट रिमोट। हाँ जी, हाँ जी, रिमोट रिमोट का ऑर्डर है। रिमोट का रिमोट सप्लाई करते हैं। किस चीज़ का? 3D शायद टाटा एयरटेल उनकी कोई बिल्डिंग है। नहीं सर। पासवर्ड बड़ा एस, बड़ा एस एच, छोटा हाँ सब कुछ छोटा, एच ए ए आर आर एम एम ए हो गया। @ फिर हाँ क्या हो? @ जो जीमेल आईडी में लगता है। अच्छा हो गया। फिर आगे 5001 नहीं 552। नहीं ये गलत है। हम्म क्या 552 है? ये सेट निकल गया क्या? अरे आज का मॉडल है क्या ये? फिर तू ही पता नहीं कहाँ से ढूंढ के लाया है। फिर कैसे निकला इसका ये? मिल गया है वैसे ये तो डिस्प्ले तो। चार्जर वगैरह बढ़िया हो रहा है। चार्ज थोड़ी ना था ये। स्टिकर नहीं है। ऐसे लगे हुए हैं। नहीं है। हाँ भाई खुले हैं। आइए। तो चाहिए पैसे तो क्योंकि वो ये कहते मैंने तेरे तेरे से बोला था उस दिन क्यों नहीं किए तेरे। हम्म वो मेरे पे दावा डाल दे तो वो में कह रहा था मैंने कि मैंने कि जो मैं काम करूँगा उसमें माइनस करके दूंगा मैं 930 रुपये। हम्म फिर मैंने बताया थे मेरे कि ये तो पैसे मैं दे दिए थे वो कल वाली पर्ची थी वो। अच्छा अच्छा फिर ये बोले ठीक है इस वजह से फिर भी कोई नहीं, मैं बुक करूंगा जब कर लेना। चलो ठीक है। अब ये जैसे क्या तुम ही रख लो फिर। दे जाओ या देना है दे जाओ, नहीं कोई दिक्कत नहीं है, आपकी मर्जी है। ऐसा है क्या? देख लो या तुम रख लो या खर्च हो जाए तो मेरे को दे दो, कभी खर्च खर्च नहीं मेरा है। हिसाब बिगड़ जाएगा।
बुरो ना टची काम नहीं कर रही तेरी वजह से आज बस प्रॉपर्ली टची काम नहीं कर रही यार क्या वैसा चल डर भी ना अरे